पर जाता हूँ मासी और मौसी मुस्कुराती है, मैं उर्दू में गजल कहता हूँ और हिंदी मुस्कुराती है। किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुकान आई, मैं घर में सबसे छोटे था, मेरे हिस्से में माँ आई। शुक्रिया। Cultures and colors and sit together and so
I don't think कि वो जाने वाला है. That's our speech. And this line of the newspaper में भी क्या कहने सुना रहा हूँ. But it's going ahead. Exactly. I loved it. I was before my turn came. आरती से बात कर रही थी हरिवंश राय बच्चन जी की और तेज जी के बारे में. बड़ा मज़ा आ रहा था उनकी कहानियाँ सुन के. Those had crossed the time, but बड़ा मज़ा आया बातें सुन के उनकी. और शायद और टाइम होता मेरे पास तो मैं दोबारा पूछता जाता उनसे टाइम. But I have to rush back for show. And otherwise it's the fifth year of Lito Fest. I'm so excited and so happy कि इससे करते करते इतना बड़ा हो गया. And this literature festival focus on Hindi language most of them. What is your take on that? Yeah, literature तो कहीं की भी हो सकती है. मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि हिंदी लैंग्वेज. सिंगिंग भी एक लिटरेचर से निकलता है और आपके पोएम्स भी हैं. सो इन विचएवर वे लिटरेचर इज लिटरेचर. तो हिंदी लैंग्वेज तो अच्छी बात है. ऑफकोर्स हम हिंदुस्तानी हैं बट मैंने ज़्यादातर इंग्लिश में बातें करी हैं ऊपर. तो आई होप हिट ना कर दें मेरा पार्ट. बट यस लिटरेचर इज समथिंग विच ड्रॉज मी. और मैं पढ़ा लिखा नहीं होता था तो ज़्यादा मेरे को ट्रिक करता है कि क्यों नहीं पढ़ाई करी मैंने. ओके, स्मिता जी के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? मतलब हॉट स्टूडियो से कहूँ तो बहुत हॉट लग रही थी यार. शी इज़ अ वेरी नाइस पर्सन. शी इज़ अ लिटिल वर्क्ड अप बिकॉज टाइम से थोड़ा आगे पीछे. बट शी मेंटेन्स हर स्माइल एंड द वे शी ग्रीट्स एवरीबॉडी इज लाइक जैसे कि घर पे कोई आया होता ना वैसे. तो बहुत मज़ा आ रहा था उनके साथ. आई होप आई गेट टू एसोसिएट विद हर इवन मोर. सर, इंडिपेंडेंस आ रहा है, शुभकामनाएं दे दीजिए आप. फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे जवानों के लिए एक सलूट हमारे पूरे लिटो फेस्ट और भारतीयों की तरफ से. और बच्चों को कि पतंगें उड़ाओ, मज़े करो और भाई भाईचारे से रहो पड़ोसियों के साथ. उनको भी बोलो भाईचारे के साथ रहे. बहुत हो गया ये सब. नहीं, थैंक यू. Manuscripts they published and they decided to. That is something which is And sir, what you want to say? Today's journalism are becoming worse day by day. No, Hindi journalists are not becoming worse. Journalists are doing their job. The ownership and the management is asking them to do certain things because of the situation, social and economic, political situation. They are doing whatever they are asked to do. The same journalists, whatever they are doing in their channels, in the newspapers, in social media, they act according to their will. So democratization of media has done a lot for the journalists. So I think journalists are doing a great job. And so you also rewarded here. What do you want to say regarding it? Reward? I live in Delhi. So I have seen people manipulating for awards, so I decided 20 years ago not to take any awards. This is my first award. Because I was shocked when I was told that you were getting an award. So some very close friend of mine said, please come over. So I just came. And now I've decided, if somebody, even without knowing me or whatever I do, gives me an award, I will take it. Otherwise, I live in Delhi. I have seen the hanky panky awards, so I was generally against any award, and I was to laugh at people who were being awarded Padma Shri and all. Journalists getting Padma Shri from government, what kind of journalist is? So I'm very unpopular among Padma Shri awardee journalists.
But yes, I will never take Padma Shri or Padma Bhushan, whatever. I'm not that somebody is going to give me. But these awards where young people were some people were trying to do something and well, I'm happy that I was given and this is my first award, so I'm very proud and thankful to the doctor that they have given me award. Sir, yesterday the NDTV founder, Dr. Roy, they have already have a return ticket. What is your take? NDTV, same Dr. Roy. He was, CBI had raided him once long ago, and why the journalists who had organized all of us against the government to make sure that he's not arrested, he's not victimized, he sacked the same journalist the next day. So I have nothing, well, मालिकों के प्रति हमारे मन में तो बहुत सिंपैथी नहीं है। But Pranay Roy जी बहुत ही बरिश पत्र है। But why did he sack those journalists? 300 journalists were sacked in one day, and all those journalists were mobilized. We were in press club, and so I don't have a great sympathy for him. Journalists there, Ravish, all of them are very honourable people. I have worked there, I know them, and they put their best efforts. But if you are doing something as a owner of a media company, which is now permissible within law, so I don't think it is a risk. I should be fighting for them. Do you think the NDTV runs smear campaign against Modi? No. That I don't agree, because I had been there and I knew at least 15, 16 years ago when I left them. So the best thing there was to stand by the truth. Your greatest weapon is truth, and you should stand by truth. That is what the... And Radhika Roy is a great human being also. She stood by her and she selected the best people available. So the theme was in NDTV that stand by the truth. But after that, I'm surprised to see that so many money laundering and income tax thing, a lot of things have happened. And they have come to the public domain, so at least I will not be trying to defend anybody who has laundered some money or some kind of tax. Thank you so much, sir. It's a pleasure to talking with you. You get the Lifetime Achievement Award. क्या कहना चाहेंगे सर? तीसरी बार आपको एक बार फिर से आवाज़ नवाज़ आ गया. आदत पड़ गई है. नहीं, बहुत खुश हूँ मैं यहाँ आकर. और but I'm really happy about this. I've attended many festivals at NPH. लेकिन जो मुझे अच्छा लगा यहाँ की पॉजिटिव एनर्जी, पॉजिटिव एटीट्यूड और पूरे माहौल में जो खुशी थी, जिस तरह से लोग इस नशा में पूरे मुझे बहुत अच्छा लगा. आई एम वेरी हैप्पी एंड प्राउड. सर, आज जो लिट्टो फेस्टिवल रखा गया लिटरेचर, और आपने कई सारे पंथी आपने भी गए के जो हिंदी के बारे में, उसको लेके आप क्या कहना चाहेंगे? भाई, मैं जो बोल चुका हूँ, मैं वही कहूँगा कि हमारा जो हिंदी प्रेम है वो अंग्रेजी विरोध से शुरू ना हो. किसी भी भाषा से नफरत करने का कोई मतलब नहीं होता. अंग्रेजी दिमाग की खिड़कियाँ खुलती है, दुनिया के दरवाजे खुलती है, हिंदी भी खुलती है और भाषाएँ भी खुलती हैं. लेकिन अंग्रेजी विरोध से हमारा हिंदी प्रेम शुरू हुआ. मुझे अपनी हिंदी भी उतनी ही पसंद है जितनी अपनी अंग्रेजी पसंद है. सुनीता जी के बारे में क्या कहना चाहिए? सच अ गुड इवेंट उन्होंने रखा. मैं पहले दफ़े मिला हूँ सुनीता से, एंड आई एम सो हैप्पी. जो मैंने कहा कि दरअसल इनकी शख्सियत ही है जिसकी पूरी छाप इस फेस्टिवल पर है. जो मैंने पॉजिटिविटी कही है, हैप्पीनेस कही है, खुशी, सो मच ऑफ टॉक्सिसिटी इन दी एटमोसफियर का सोशल मीडिया में देखी है, मेन स्ट्रीम मीडिया में देखी है. तो यहाँ आकर जो कहीं पर मुझे नहीं देखी, बल्कि ये देखा तो पॉजिटिव और ये इन्हीं की शख्सियत की छाप है. आपसे मैम, आप कुछ कहना चाहिए? सर आए, अपना कीमती समय यहाँ देखते. ऑब्वियसली मैंने जैसे कि कहा कि लिटो फेस्ट के प्लेटफॉर्म के लिए ये एक बेंचमार्क हो गए हैं हम, कि अब हमने इस साल आपको इस अवार्ड से नवाजा है, तो हम अगले साल तो कोई पा ही नहीं पाएंगे ऐसी शख्सियत, तो आपको फिर से बुलाना पड़ेगा शायद. नहीं, आप बुलाइए, मैं ज़रूर आऊँगा. आई विल हैव टू कम हियर. लेकिन मतलब मैं बहुत विनम्रता से कहना चाहूँगा कि ऐसे बहुत लोग हैं जिन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं, लेकिन वो खुद लाइमलाइट में नहीं आते हैं, सेल्फ प्रमोशन नहीं करते. मैं भी नहीं करता हूँ, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जो मुझसे कहीं ज़्यादा काबिल हैं और उनसे हम सहते हैं. वो आपकी मिलती है.
बट इट इज़ अ बिग थिंग फॉर इटो फेस्ट और इनके यही प्लेटफॉर्म पे जो यंगस्टर्स को अवार्ड मिला है उनके लिए बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि एक ही प्लेटफॉर्म पे जो बिल्कुल नए ऑथर को अवार्ड मिलता है, जो बिल्कुल नया नया लेखन शुरू कर रहा है और जहाँ लाइफ टाइम 4 अवार्ड मिल चुके हैं, ऐसी शख्सियत खड़ी होती है, तो आई थिंक उनके लिए बहुत बड़ी प्रेरणा। और सर आप क्या मैसेज देना चाहिए सारे युवाओं के लिए जो पत्रकारिता कर रहे हैं और आजकल रोका काफ़ी जाता है, चाहे ब्रांड हो, इंडोर्समेंट हो, सवाल पूछने से रोका जाता है या आपके सवाल काट दिए जाते हैं, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? दो तीन बार, पहली बार तो खौफ ज़्यादा नहीं होना, डरना नहीं है, कहना आसान है लेकिन उस हालत तक आना होगा, जैसे रियाज होता है, योगा होता है, रोज प्रैक्टिस करना, डरना नहीं। दूसरी बात, सरकारों को सर्विस प्रोवाइडर मानना है, जैसे मोबाइल फ़ोन के सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, ऐसे सरकारें भी सर्विस प्रोवाइडर, हम पे करते हैं, टैक्स पे करते हैं, उन्होंने हमें सर्विस दे दी, अगर मुझे अच्छी सर्विस मिल रही है एयरटेल से, मैं उसमें काफ़ी मुझे को हार नहीं पहनाऊंगा, उसके पाँव नहीं छूंगा, बड़ा नहीं पहनूंगा, सरकारों से आँखों में आँखें डाल के बराबरी के स्तर पर नागरिक बन, और कभी भी ये मत सोचे कि जितने पॉलिटिशियन का क्लब अलग है आप उसके हिस्से नहीं है। मीडिया की वजह से हम उनको मिल पाते हैं, मिलते हैं, कांटेक्ट में रहते हैं, लेकिन ये उनकी दुनिया की, हमारी दुनिया की ओर की दुनिया है, सरस्वती की दुनिया है, किताबों की दुनिया है, लेकिन की लिखने की सोचने हमारी दुनिया है, ये बस ये। सर क्या कुछ कहना चाहेंगे इस फीस को लेकर लेकर और कैसा रहा एक्सपीरियंस ओवरऑल सुबह से लेकर शाम तक आपने देखा, क्या कुछ कहें? जी बहुत अच्छी पहल है, और क्योंकि किसी भी समाज में, किसी भी सोसाइटी में वेरी इम्पोर्टेंट, बड़ी अजीब बात है कि जो हमारे पत्रकार हैं, अदीब हैं, कलाकार हैं, क्रिएटिव पीपल हैं, पोएट्स हैं, राइटर्स हैं, म्यूजिशियंस हैं, आर्टिस्ट हैं, उनको रिकग्निशन मिलना चाहिए, बिकॉज क्रिएटिव पीपल आर द कॉन्शियस ऑफ नेशन, और समाज में, हमारे सोसाइटी में जो भी तब्दीली होती है वो क्रिएटिव पीपल, अगर वॉल्टेयर या रूसो नहीं होते तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन नहीं होता, तो सारे नए आइडियाज जो हैं और जो समाज को एक अच्छाई की तरफ ले जाते हैं, वो रिमाइंड अस, टू शो अस द मिरर, तो एक बहुत अच्छी पहल है कि इसमें ना केवल एस्टैब्लिश ऑथर्स को रिकग्नाइज किया जा रहा है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जा रहा है, बल्कि जो नए ऑथर्स हैं, फर्स्ट टाइम ऑथर्स हैं, उनको भी प्रोत्साहन दिया जा रहा है, दे आर ऑल्सो बीइंग एनकरेज्ड एंड दे हैव ऑल्सो सेट अप अ प्लेटफॉर्म दैट द गुड अटेम्प्ट्स विल बी पब्लिश्ड बाय द फोरम ऑफ एडिटर्स, आई थिंक इट्स अ वंडरफुल एक्सपीरियंस एंड सो मेनी थिंग्स हैव बीन मर्ज्ड टुगेदर इन अ वेरी सीमलेस। मैम आप कुछ कहना चाहेंगे सर के बारे में, उन्होंने अपना आया ब्लेसिंग्स दिया पूरे इवेंट को? ब्लेसिंग्स ही नहीं दिया है, उन्होंने हमें फाइनेंशियल सपोर्ट दिया है थ्रू हरियाणा टूरिज्म, जो बहुत बड़ी बात है, जैसे कि मैंने सुबह भी कहा था कि ऐसे जो प्रोग्राम होते हैं जो कल्चर और लिटरेचर को सपोर्ट करते हैं या प्रोत्साहन देना चाहते हैं, उनके लिए बहुत कम स्पॉन्सर्स हैं आज हमारे देश में, अगर आप कुछ EDM म्यूज़िक करना चाहते हैं या उसने कहा तो आपके लिए बहुत सारे स्पॉन्सर्स खरीद जाते हैं, लेकिन लिटो फेस्ट के लिए हरियाणा टूरिज्म सामने ही नहीं आया, बल्कि उन्होंने पूरा अपना सहयोग दिया और हमारे अंदर अपना फेथ जताया, इसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूं सर की, एंड इज बिन वेरी वेरी काइंड एंड ही केम ऑल द वे फ्रॉम चंडीगढ़ इज ऑल्सो गोइंग बैक टुमारो, बट बॉम्बे में आई थिंक 10 साल के बाद आप आए, आपके बैच के काफ़ी मित्र आपके यहाँ पर हैं, बट आप मिल नहीं पाएंगे उनसे आई एम श्योर, बट हम लोग इन्हें जल्दी ही वापस बुलाएंगे। थैंक यू सो मच। फैन है एंड विनोद दुआ जी को अवार्ड देते वक्त मुझे बहुत गर्व महसूस हो रहा था कि इतने बड़े नामचीन जर्नलिस्ट को मैं अवार्ड दे रही हूँ, हालांकि मैं बहुत छोटी हिस्सेदार रह चुकी हूँ इस जर्नलिज्म की दुनिया की, एंड या एंड आई ऑल्सो गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू बी ऑन अ पैनल जहाँ पे वुमेन वर फेलिसिटेटेड, वुमेन स्पोक अबाउट बींग द शी हीरो एंड देयर अचीवमेंट, देयर स्ट्रगल्स इन देयर फील्ड, रिस्पेक्टिव फील्ड, एंड ऑफ कोर्स फेमिनिज्म, इक्वालिटी, सब सब सारे टॉपिक्स छेड़े हमने, तो बहुत मज़ा आया यहाँ पे आकर, और जैसे मैंने कहा लिटरेचर फेस्टिवल है, यहाँ पे प्रोत्साहन मिल रहा है, नए राइटर्स को चांस दिया जा रहा है, उनके लास्टर
I think all the writers who came here, their books were published launched. And launched today on the platform, which is a very big thing. बहुत प्रोत्साहन मिल रहा है, तो बहुत बड़ी बात है. हाँ, आपके बहुत अच्छा लगा मुझे, एंड इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल फेस्ट. मैम, आज पूरी तरह से आपका ये इवेंट है, पूरी सक्सेसफुल है इवेंट कह सकते हैं, क्योंकि बड़े बड़े लोग भी आज, शांत सिंह राजपूत मैम आई है आज, इतने लोगों ने बहुत ही सपोर्ट किया, साथ ही साथ बड़े बड़े जर्नलिस्ट पोएट सब आए, क्या कहना चाहेंगे उसको लेकर? तो मैं जैसे कि हमेशा कहती हूँ कि ये लोग जब भी लिटो फेस्ट में आते हैं, चाहे वो सुशांत सिंह हो, चाहे मनोज वाजपेयी हो, चाहे वो पुष्पा भारती हो, या विनोद दुआ हो, कृतिका राव हो, ये सब अब लिटो फेस्ट फैमिली हो चुके हैं, एंड दे ऑल नो व्हाट अ ब्यूटीफुल कॉज इट इज़ फॉर. सो जब हम एजुकेशन की बात कर रहे हैं हमारे कंट्री में, और हम एक ऐसे फेस्टिवल के थ्रू कर रहे हैं जो which is bridging the gap between the literacy and the literature, and we are trying to do a lot of work in the villages. और इसीलिए इन सब लोगों को बहुत faith और बहुत trust है इस property के अंदर, और ये सभी चाहते हैं कि मिलकर इसके साथ कुछ ऐसा किया जाए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा awareness पैदा कर सकें, इसकी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हमारा जो literature है, जो हिंदुस्तानी literature है, उससे अवेयर करा सकें. इसीलिए आपने देखा हो कि आज ज़्यादा बात हिंदुस्तानी literature पर. सबसे खासियत लिटरेचर की बात रही कि यहाँ पर हिंदी पर ज़्यादा फोकस किया गया, साथ ही साथ कई सारे लोगों ने अपने सजेशन भी दिए कि हिंदी जो यूज़ की जाती है. एक्चुअली वो फोकस था नहीं, वो ऑटोमेटिक हो गया आज. और इस फेस्टिवल में ऐसे कोई भी भाषा का लिमिटेशन या रेस्ट्रिक्शन हमने कभी रखा नहीं है. इनफैक्ट ये फेस्टिवल इसीलिए बनाया गया है कि यहाँ पे हिंदी, मराठी, अंग्रेज़ी, उर्दू बोलने वाले तक साथ में एक प्लेटफॉर्म पर बिठाए जाते हैं, और उनसे कहा जाता है कि आप जो भाषा में कंफर्टेबल हो आप उस भाषा में बात कर रहे हैं. और नेचुरली हमारी भाषा हिंदी है, और अब तो इंग्लिश हो गई है, तो इसीलिए तो मुंबई की खासियत ही है कि यहाँ जो भाषा बोली जाती है लोग उसको एक्सेप्ट करते हैं, और उसके बारे में कभी भी कोई क्रिटिसिज्म नहीं होती. मैम, आप क्या कहना चाहेंगे मैम के बारे में? उन्होंने इतना अच्छा लिटरेचर इवेंट ऑर्गेनाइज किया है, साथ ही साथ यहाँ पर कई सारे बड़े हस्ती पहुँचे, तो उन पर आप क्या करना चाहिए? मैं कहूँगी कि ये बहुत बड़ी बात है. Full credits to her to have taken this initiative, a woman in a man's world, you know, in a man's shoes. It's really inspiring, her work, and ye itna bada ek pura organize karna, it's not easy. It needs a lot of coordination, lot of understanding, sensitivity of a different kind, you know, to facilitate art and literature and so much of talent. So hats off to her, and I recently met Smita ji at an event, and where, you know, she was a part of the event, and I got to know her, and she immediately invited me for this festival, and I was very honored to be a part of this festival. So thank you for that. Thank most for welcome. It's a pleasure, because the moment I met her, I never felt that I was meeting her for the first time. She was the only actress who was representing the television industry that day for the awards, and she truly deserves it. So thank you so much. मैम, जो आप अपने कवि कविता के कुछ भी कहना चाहे अपने कवि, अभी बोल दिया, एक घंटा बोलूँगी मैं, थोड़ा सा दो शब्द हो जाए तो कभी को ऐसे मत बोलो. रश्क मेरे नसीब पे कभी होगा मुझको यकीन है, जिन्हें आज तक मेरी आंखों में मेरे आंसू की तलाश है. ओके, कवि के अलावा कभी आप फिल्मों में भी आप जाना पसंद करेंगे या नहीं? वो मेरा कप ऑफ टी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैं मतलब उस फील्ड से बिलोंग नहीं करती, लेकिन हाँ मैं लिखती हूँ, इसलिए शायद कभी लिखूँगी ज़रूर. कृतिका, शायद हो सकता है मेरी कोई कहानी ऐसी लिखी हुई हो जहाँ आप एक्ट करें. क्या बात है, मेरी खुशकिस्मती हो तो. थैंक यू सो मच. किशन, मैं बुलाना चाहूँगी इस सिलसिले को आगे बढ़ाने का उन्होंने जो काम किया.
अरे किशन किशन वही भड़क जाऊंगा ना, शांत हो जाएंगे सब। किशन आगे क्या अंदर जा रहे हो? आप कहें तो चलो आंखें भी मूंद लो,
फिर आप पूछते हैं मैं कौन हूँ, कैसी हूँ। अरे अरे आप तो लाजवाब हैं, सच में जानना चाहते हैं, तो आइए बैठिए, आपको सुनाती हूँ एक बची हुई लड़की की भागी हुई अंगड़ाई के दिल का हाल। इस दुनिया में भटकते हुए यूं ही चलते चलते एक दिन एक आईने में अपनी तस्वीर नजर आई। उस तस्वीर में जिंदगी की दस्तूर नजर आई, होश में मैं अपनी परछाई से कोसों दूर नजर आई। एक नजर झुकी तो वह नादानी फिर से नजर आई। कहते हैं बड़े आराम से ढूंढो अपनी उस पहचान को, कहते हैं बड़े आराम से ढूंढो अपनी उस पहचान को, पर वो तो कोसों दूर रूठी हुई थी बैठी। मेरी गुस्ताखी को गुस्ताखी ना समझे, अब कैसे मना उसे जिसके बिना कोई मुझे ही ना समझे। तो फिर उस आईने में कैद अपनी तस्वीर से कहा मैंने कि तेरी परछाई से डर के चली गई मेरी परछाई। तूने मेरी उस चीज को भी डरा दिया, उसके साथ साथ मेरा वजूद भी मिटा दिया। उफ ये दास्तान तो चलती चली जा रही है, कैसे समझाऊं कि उस आईने में मेरा कितना नुकसान करा। उस आईने से बचती बचाती मैं एक लाइब्रेरी आ पहुंची, वहां मेरी मुलाकात एक किताब से हुई। पता चला कि वो मेरी जिंदगी की ही किताब है और मैंने देखा कि मेरी जिंदगी की किताब में हजारों पंक्तियां मंडराती हैं। उन्हें यादों के छोटे से कटघरे में कैद रखकर उन्हें मैं इंसाफ कैसे दूं। उन पलों का समझौता मेरी सांसों से है, एक एक पल जो मैंने जिया पूरी ईमानदारी से अपने उन सांसों को कुर्बान किया। फिर क्यों यादें बस इतनी सी पर जिंदगी इतनी गहरी सी, लेकिन कुछ एक डेढ़ पल मैंने ऐसे जिए मानो पूरी दास्तान ही हो उसमें बसी। सर तो ये कहना चाहेंगे कि मोदी जी ने जो कहा है कि कश्मीर में बॉलीवुड सर 370 के डिसीजन